हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हो टेक्निकल फ्रेंड्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे पैरेट ओएस को अपना टर्मक्स में डाउनलोड कर सकते हो। और इसके लिए आपको अपना फ़ोन रूट करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि वो पता होगा कि पैरेट ओएस भी लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन का ही एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। ये भी लिनक्स पर ही काम करता है। यहाँ पर भी आपको कमांड्स देनी होती है। आप कह सकते हो जैसे काले लिनक्स है, वैसे ही पैरेट ओएस भी अलग ऑपरेटिंग सिस्टम है, काले लिनक्स जैसा ही। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप वो कैसे अपने टर्मक्स में इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे आपको इसे रूट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है AN लिनक्स। ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। और ये टर्मक्स भी, जो कि कुछ केबीज़ का ही ऐप है और ये ऐप भी ज़्यादा बड़ी नहीं है। तो ये दोनों आपको डाउनलोड कर लेनी है। इसके बाद जो बाकी का प्रोसेस है मैंने इस वीडियो में अटैच कर दिया है। तो वहाँ पे मैंने आपको वॉइस ओवर नहीं दिया है। मैं आपको पहले बोल देता हूँ कि अगर आप के टर्मक्स में जो पैरेट ओएस है वो अच्छी तरह से इंस्टॉल हो जाए और आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों का शेयर ज़रूर करना। और अगर कोई सवाल आ रहा हो दिमाग में तो उसे कमेंट में पूछ सकते हो। चाहो तो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप चैनल पर नए आ गए और कुछ और नया सीखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बगल में एक बेल आइकन आता है उसे प्रेस करना। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर। और बाकी का जो प्रोसेस है वो देख के जाना। Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart and temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
strength.